वेलकम टू ब्लॉग। अभी भी आज वही टाइम हो रहा है, 3:01 हुआ है। बाकी पापा उस कमरे में सो रहे हैं। खराटे की आवाज आती रहेगी बीच में। ऐसी तो माइक लगाया था, सामने ज़्यादा आती है और 3-4 दिन उस माइक में लगाया, यहीं पे पड़ा लेकिन लगा नहीं रहे। यहाँ पे चल रहा था चल रहा है। बाकी एक बात को सर पर नहीं बोलते, लाइट लगा रखी है, क्वालिटी अच्छी आ रही होगी। पहले से काफ़ी अच्छी। बाकी कुछ नहीं कर रहे। सुबह कल शाम के टाइम में खाना नहीं खाया, भूख नहीं थी बिल्कुल भी, तो दूध पिया और वो कुछ फ्रूट ला के रखे, उसमें से 1-2 खाए और बाद में सो गए। लेकिन तिल के लड्डू बना के रखे, दबा के गुड़ अंदर डाल रखा है, तो एक कप से घूम रहा हूँ, मुझे खा रहा हूँ। तो सुबह से 3 खा लिए होंगे मैंने। एक तो सुबह खा लिया, ऐसे बैठा था और पूरे घर में खुशबू रखी थी उसी की, तो खा लिया। उसके बाद में किधर ऐसे घूमते घूमते गाने लगा के मोबाइल को रख दिया, यहाँ पे घूमे जा रहा हूँ, खाए जा रहा हूँ और एक अभी खा लिया। 3 तो लगभग हो ही चुके होंगे, क्योंकि अभी पूरा नहीं खाया, थोड़ा सा बचा हुआ है। लेकिन थोड़ा सा कल उसमें से इधर उधर किया था और बहुत खा रहा, सोचा था मीठा बंद कर देंगे 2-3 दिनों की, लेकिन नहीं हुआ। बाकी ये तो कुछ खास वाली बात नहीं है। भाई भी सिर्फ सो रहा है, मम्मी और बहन आज भी छत पे, तो वो जब से छत पे जा रहे तब सब नीचे रिकॉर्ड कर रहे, क्योंकि वो आएंगे 4 बजे के बाद में नीचे, और 4 बजे मेरे को जिम पहुँचना है। बाकी कल का चेस्ट का वर्कआउट काफ़ी अच्छा रहा, ट्राइसेप भी अच्छा रहा। ट्राइसेप भी पहले एक्सरसाइज लगाने का मूड नहीं होता था, अब दवा के मूड हो रहा है, लगा रहे हैं आराम से। तो मूड खाना जाना चलता रहता है। बाइसेप भी ठीक लगा, लेकिन शोल्डर का तो भी मन नहीं होता, तो शोल्डर हमारे कमज़ोर रह जाएंगे बहुत ज़्यादा। तो बाकी पहले एक लड़का आता था, तो उसकी बॉडी और ठीक ही थी। वो कुछ ट्रेनर सर्टिफाइड ट्रेनर के लिए कोई कोर्स कर रहा था, तो वो बोल रहा है मैं बाइसेप ट्राइसेप और शोल्डर बहुत कम ट्रेन करता हूँ, हल्का फुल्का शोल्डर ट्रेन करता हूँ, बाकी सब एक्सरसाइज लगाते हुए ट्रेन हो जाता है। तो उसकी बॉडी ठीक ठाक थी, शायद मैंने उसकी बात सुन ली, इसीलिए शायद शोल्डर लगाने का भूल गया। तो बाकी पहले लगा ही रहे थे लोग। काफ़ी टाइम पहले की बात थी, जब सुबह जा रहे थे उस टाइम बोला था उसने। बाकी सुबह गए हुए काफ़ी टाइम हो चुका है, तो बाकी इतना कुछ खास वाली तो बात कुछ नहीं है। आज लेग डे है, तो दबा के लेग लगाएंगे। और आज नहाया नहीं है, रीज़न क्योंकि चेस्ट लगाएगा, चेस्ट लगाते हुए पसीना नहीं होता, बैक लगाते हुए पसीना होता है, लेग लगाते हुए भी चेस्ट में पसीना नहीं होता, तो उससे पसीना हुआ नहीं। और रनिंग के लिए गए थे ग्राउंड में, लेकिन 100 मीटर रनिंग किए। सही में रनिंग का कल बिल्कुल मूड नहीं था, वो तो परसों भी नहीं था। तो परसों तो भी भागी थी, हल्का फुल्का 5 राउंड निकाले थे, लेकिन कल 2 राउंड निकाले, वो भी वॉकिंग में, मतलब वॉक करते हुए। रनिंग बिल्कुल भी नहीं की, तो आज रनिंग भी हो जाएगी। और लेग डे है तो यार कैसे रनिंग होगी बताइए। 5-6 राउंड निकालेंगे तो भी। बाकी ये तो कुछ खास वाली बात नहीं है, बस ये हेलमेट लगा के जाते हैं, बाल सारे बैंड बज जाते बालों की। तो आज हेलमेट लगाने का मूड नहीं है, लेकिन लगा के जाएंगे, सेफ्टी फर्स्ट। बाकी हेलमेट की वजह से इतने बाल इधर इस तरफ ऐसे हो जाते हैं, तो देखते हैं यार जो भी हो। बाकी ये तो कुछ खास वाली बात कुछ नहीं है, क्या बके जा रहा हूँ मैं तुमसे। बाकी खराटों की आवाज़ आ रही होगी, पापा बहुत जोर से खराट लेता है और अभी सो रहा है। 1.5 घंटा होने का है, अभी बाहर गए हुए थे, कुछ काम से आए और सो गए। तो मैं कुछ खास नहीं, बस मीठा कुछ ज़्यादा ही खा रहा है और गला बैठा हुआ है। तो इस व्लॉग में थैंक्स सो मच फॉर वाचिंग, लाइक दिस वीडियो, कमेंट और सब्सक्राइब टू दिस चैनल। मिलते हैं अगले व्लॉग में। बहुत ज़्यादा देर बोल रहा हूँ, तो देखते हैं उसके लिए थोड़ी आवाज़ तेज करते हैं।
और इतना कुछ खास नहीं मिलते इस ब्लॉग में। I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong.